अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक और आप देख रहे हैं एलसीडी ज्ञान। तो दोस्तों आज ये हमारे पास एक फ़ाल्ट आया है कि दोस्तों इसके ये स्पीकर एक लगा हुआ है और एक ये स्पीकर लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों ये दोनों स्पीकर हमारे ओके हैं बिल्कुल, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आवाज़ नहीं आ रही, हमारी आवाज़ आउट पे नहीं आ रही। तो दोस्तों इस तरफ हम अलहदा स्पीकर भी जो बाहर लगाते हैं वायर के साथ, उसके अंदर भी आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है। तो दोस्तों इसका मसला हमने ये निकाला है कि दोस्तों कई टेक्नीशियन होते हैं जो इसका मेन आईसी चेंज कर देते हैं, ठीक है, लेकिन वो चेंज करने के साथ भी इसकी आवाज़ ओके नहीं होती, ठीक है। तो दोस्तों इसका मैंने प्रॉब्लम ये निकाली है कि ये देखिए दोस्तों, ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये आईसी हमारा आवाज़ वाला लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों इसकी इस तरफ से हमने देखना, जिधर ये कैपेसिटर लगा हुआ है ना, इसके साथ फर्स्ट नंबर पिन छोड़ के ना सेकंड पिन और ये वाली पिन, ये दूसरी और तीसरी, इसको हम डायरेक्ट अगर कर देंगे ना तो हमारी आवाज़ आ जाएगी, ठीक है। तो अगर हम इसको डायरेक्ट ना करें तो फिर इसका ये भी हो सकता है हम कि इसको डायरेक्ट करने की बजाय ना हम इधर 1K की रजिस्टेंस लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये 1K की रजिस्टेंस हम इस जगह पे लगाएंगे तो ये सेकंड पिन पे और थर्ड पिन पे इधर से, तो हमारी आवाज़ बिल्कुल ओके आ जाएगी, ठीक है। तो ये छोटी सी आपके लिए मैं वीडियो बना के हाज़िर हूँ। तो दोस्तों अगर आपको फॉल्ट का ना पता लगे स्पीकरों का, तो दोस्तों सबसे पहले कहीं भी हमने आईसी चेंज करने से पहले, क्योंकि आईसी चेंज करने पे टाइम लग जाता है, उसको चेंज करने से पहले हमें इधर ये 1K की रजिस्टेंस लगा के या इसको डायरेक्ट करके भी हम चला सकते हैं, तो ओके हो जाती है। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएँ। मिलेंगे नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।